बहुत ठंडी है यहाँ पर। मेरे ख्याल से 25 डिग्री है, 25 डिग्री है, बहुत ठंडी है यहाँ पर। तो मेरा आवाज़ भी बहुत धीरे लग रहा होगा आप लोग को, सॉरी सॉरी, ज़ोर ज़ोर से छींक रहा हूँ मैं। सो हे गाइस, दिस इज़ माई होम। बहुत टाइम बाद मैं घर पर आया हूँ। मेरे ख्याल से 2 महीने के ऊपर हो गए रहेंगे मैं घर पर नहीं। एक मिनट, तो 2 महीने हो गए होंगे शायद मैं नहीं आया हूँ। बहुत अच्छा लग रहा है घर पे। माँ का बस यार, तो माँ का खाना खा के बहुत अच्छा लगा। सॉरी, आई थिंक कुछ ज़्यादा ही ज़ोर से छींक लिया मैंने। नजरे मिलाना, नजरे चुरा। अच्छा हुआ रुमाल है मेरे पास, कहीं पे निगाह। सो हे गाइस, एक्चुअली मैं हेल्थ और हाइजीन के रिगार्डिंग आपको बस अवेयरनेस फैलाना चाहता हूँ। आप जितना हो सके हाइजीन रहिए, ताकि आपको मेरा रुमाल का यार हाथ तक फैल गया, शिट। तो मेरा यही मोटिवेशन था कि यही आपको बस अवेयरनेस फैलाना था। नाखून तक चला गया। मैं आपको, ठीक है, आप ज़रूर जो हो सकता है आप ज़रूर कीजिए, ठीक है। थैंक यू, बाय।